दोस्तों, ये मेलबर्न में हमने छोटी सी रिपेयर के लिए गाड़ी दी थी। तो गाड़ी ठीक करने के बाद उन्होंने साथ में ये गिफ्ट जो है हमें दिया है, गिफ्ट हैम्पर। तो ये क्या क्या चीज़ें हैं इसमें? ये प्रेटसेल्स चॉकलेट है, ओके। और क्या है इसमें? लिकोरिस बुलेट्स, ओके। और ये है रेसिंग कार्स, ये भी च्यूईज़ हैं कुछ। और ये है बटर शॉर्ट ब्रेड बिस्किट्स, ओके। और ये पांचवा पैक है मिल्क चॉक हनी कॉम्ब, ओके। सो ये 5 पैक का गिफ्ट हैम्पर जो है उन्होंने दिया है साथ में चॉकलेट्स का।